Recording is on. Okay, my friends, today we are going to fly today. Today is 30th of December. Where are you taking us? We will take you to a lovely place where there is a peace, happiness, lot of activity. Thank you. Not Haridwar. Haridwar, chalenge, get ready soon. Maybe at the moment we can't think because the COVID has come back. Yes, yeah. And the weather is pretty bad in India. Fog. We are much better here. Today it's quite good day actually. So let's start now. Who's this friend? Well done. Okay, let's start now. Take off. Let's sit straight. Keep the neck straight, spine straight, shoulder behind. Man sahaj, aankhe band. Dhyan mudra mein baith ke lamba gehra saans lenge naak se. Aur muh se teen baar pavitra naam om ka uchcharan karenge. Om Bhur Bhuva Swaha Tassa Vitur Vareniyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yo Naam Prachodayat. Om Bhur Bhuvasvaha Tassavitulvareniyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yo Naam Prachodayat. Om Bhur Bhuvasvaha Tassavitulvareniyam Bhargo Devasya Dhimahi Diyo Yo Naam Prachodayat. Om Sarve Bhavantu Sukhinam Sarve Santu Niramaya Sarve Bhadrani Pashyantu Ma Kashchit Dukh Bhag Bhavet. Om Shanti, Shanti, Shanti. Let's all pray to Almighty. Everybody should be happy, healthy, enjoy prosperity. Nobody should suffer from any ailment, whether that is physical, mental, spiritual, social, emotional, or financial. With these good thoughts, we'll start our session, keeping in mind all the precautions. Do as much your body allows you. If you're suffering from hypertension, heart problems, severe acidity, acid reflux, hiatus hernia, or various other conditions, please do it slowly. Only there are certain conditions which when we don't do it, various things, like if you're really having very, very bad heart, you can't do much. So keep in mind what you are suffering
And if you are not suffering from anything, we are still doing yoga practice as a preventive method, not to get the problems. So as yesterday, our friend Mani mentioned about various things about yoga. Now, what is this yoga? We are doing yoga, looking at each other. Yoga, connecting. We are connecting with each other. That is yoga. योग का मतलब ही है जुड़ना और इस योग की प्रैक्टिस में जुड़ना है हमें किससे अपने मन से अपनी सब इंद्रियों से और ये जो आत्मा अंदर है सबके अंदर वही आत्मा है वो आत्मा ने मिलना है अपने परमात्मा से दैट इज द आइडिया ऑफ द योग ऋषियों ने जब योग किया तो देवर गोइंग इनटू द स्टेज ऑफ समाधि which is ultimatum, getting connected with the supreme power. Is pran ka pran naak se milna, that is yoga. So un logo ne isliye kiya. Aur as the time went on, kai logo ko kai problems thi, to unhone discover kiya ki mere ko diabetes thi, main better ho raha hun. Mere ko high blood pressure tha, main better ho raha hun. Aur mere ko bada gussa aata tha, ab gussa kam aata hai. मेरा स्वभाव बदल गया है मैं लोगों को बहुत प्यार देता हूँ वो मुझे प्यार देते हैं और बड़ा हैप्पी फील करते हैं और गेट टुगेदर हो जाते हैं पहले लोग अकेले अकेले होते थे अब लोग जुड़ते हैं जैसे हम जूम पर जुड़ते हैं रोज सुबह इसी तरह इसका मतलब योग है योग ये जो था दिस वॉज द बाय प्रोडक्ट एम था सारे स्टेप वाइज जा कर समाधि में जाना ठीक है जो हम करते हैं सारे स्टेप जिसे कहते हैं अष्टांग योग आठ लिंब हैं हमारे योग के जो हम जो स्वामी जी ने हमें सिखाया है स्वामी जी नमस्कार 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 उन्होंने हमें यही सिखाया अष्टांग योग जिसे हम हट योग भी कहते हैं हट का यहाँ मतलब यह नहीं कि हट जो होता है ना हट स्टबर्ननेस वो नहीं है उसका मतलब है ये हमारी जो नाड़ियां हैं दिस इज योर सूर्य नाड़ी राइट साइड सूर्य सूर्य नाड़ी सन नाड़ी और ये है आपकी लेफ्ट वन चंद्र नाड़ी इन दोनों को जो है जब हम यूज करते हैं ब्रीदिंग में दैट इज नोन एज हट हट योग हट का मतलब ये नहीं कि हट और अष्टांग योग को हम फॉलो करते हैं कैसे हम करते हैं फॉलो उसको सबसे पहले यम एंड नियम कि हमारा कैसा करेक्टर होना चाहिए हमारे क्या प्रिंसिपल हैं अपनी सोसाइटी में रहने के लिए हमें क्या क्या अपनाना है यम के भी पांच लिंब हैं और नियम के भी पांच लिंब हैं चलो इसके ऊपर डिटेल में नेक्स्ट टाइम जाएंगे उसके बाद अगला आता है आपका आसन जो हम करते हैं आसन जब तक हम आसन नहीं करेंगे कोई फिजिकल एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो हम बैठ ही नहीं सकते सुबह उठते हैं हमारी क्या कंडीशन होती है वी आर सो स्टिप वी डोंट वांट टू लीव द बेड स्पेशली इन विंटर तो क्या होता है इसलिए आसन करते हैं थोड़े अपने शरीर को चलाते हैं जैसे अभी शुरू करेंगे आसन के बाद हम करते हैं प्राणायाम ब्रीदिंग एक्सरसाइज जैसे कल बताया था प्राणायाम का मतलब क्या है देयर आर टू वर्ड्स प्राणायाम प्राण प्लस आयाम प्राण मीन्स लाइफ फोर्स जिससे मैं इसमें बोल रही हूँ मेरे हाथ हिल रहे हैं उसी प्राण से जब ये प्राण चला जाएगा सब खत्म हो जाएगा सारे रिश्ते भी खत्म हो जाएंगे इस प्राण की वजह से हमारे रिश्ते हैं जब प्राण चला जाता है तो रिश्ते खत्म हो जाते हैं हम जाके जलाते हैं चलो जी छुट्टी वी आर नाउ नथिंग सो ये जो है प्राणायाम विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हम करते हैं रोज और आज इसको ज्यादा करेंगे प्राणायाम को प्राणायाम उसके बाद आता है प्रत्याहार अपनी जो सेंसेस है कर्म इंद्रियां ज्ञान इंद्रियां उनको कंट्रोल करना और उसके बाद आ जाएगा आपका धारणा एक फोकस करना है एक पॉइंट पे वो फोकस कुछ भी हो सकता है जैसे हमने आपको त्राटक में बतलाया है और भी इसको कवर करेंगे नेक्स्ट सेशन में एक पॉइंट पे अपने आप को फोकस करना इस धारणा जैसे किसी के फेस पे आप देख रहे हो ध्यान आपका वही है देखते जाओ विदाउट ब्लिंकिंग अपनी पलकें नहीं मूव करनी
उसे कहते हैं, और ये हम करते हैं कैंडल के साथ करते हैं, घी दीपक के साथ करते हैं। अगर ये कुछ नहीं है तो अपने स्नेल को ही देखते हैं हम, दैट इज योर धारणा। और ध्यान, जब धारणा कंटिन्यूस चलेगी तो ध्यान लग जाएगा। जैसे हम आंखें बंद करके अपने सारे प्राणायाम करते हैं तो हमारा वो होता है ध्यान पूर्वक प्राणायाम। ध्यान के साथ हम दुनिया को नहीं देख रहे हैं, हम अपने शरीर को देख रहे हैं, मैं मेरा योग और कुछ नहीं, उसे कहते हैं ध्यान, ध्यान पूर्वक प्राणायाम या ध्यान पूर्वक योग। उसके बाद आगे नेक्स्ट समाधि। सो दैट इज आवर अल्टीमेटम। जो हम ठीक हो रहे हैं वो क्योंकि हम रोज अभ्यास कर रहे हैं सीरियसली एवरी डे, उससे हमारा शरीर बेटर हो रहा है इन एवरी एंगल। फिजिकली जो बीमारियां हैं, और हम कईयों को तो बड़ी सीरियस बीमारी हैं और कईयों को इतनी सीरियस नहीं है, पर है ना इस उम्र में कुछ ना कुछ है, तो वो ठीक होता है फिजिकल। फिर कहते हैं मेंटल, इमोशनल प्रॉब्लम्स, साइको हो जाते हैं, फजूल किसी बात पे सोचते ही रहते हैं, या और वरीज आ जाती हैं, उसके भी कई कारण हैं वरीज के। तो उसके बाद हमारा स्पिरिचुअल लेवल आध्यात्मिक वो भी बढ़ता है, आध्यात्मिक बढ़ता है। हम ज्यादा सोचते हैं कि हम कौन है, कहाँ से आए हैं, यहाँ आने का हमारा एम क्या है, हमने क्या अचीव करना है जिंदगी में, अल्टीमेटम हमारा क्या है, दैट इज स्पिरिचुअल। और इमोशनली हम बेटर हो रहे हैं, हंसते रहते हैं, मुस्कुराते रहते हैं, हालांकि कई लोग बहुत दुखी हैं, मुझे तो धीरे धीरे पता लग रहा है कई लोग बहुत दुखी हैं, इवन देन दे आर स्माइलिंग, उनके अंदर बहुत गम है फिर भी वो स्माइल कर रहे हैं दूसरों को हंसाने के लिए, अपना दुख छपा रहे हैं वो लोग। मुझे तो रिसेंटली बहुत कुछ पता लग रहा है कि लोग इतने दुखी हैं और फिर भी हंस रहे हैं, क्योंकि जब हंसते हैं तो बड़े दोस्त बन जाते हैं, और जब रोते हैं तो कोई नहीं आपको पूछता, क्योंकि वो यही कहते हैं रोती रहती है हर समय रोती रहती है, इसको छोड़ो, तो इसलिए हमेशा हंसना है। सो दिस वाज द बेसिक। कल उसने आपको टच किया था काफी पॉइंट, तो मैंने कहा मैं और आपको आज बता देती हूँ व्हाट इज दिस हट योग। और योग और भी कई तरीके के हैं, प्लेंटी, विच आई विल कवर ऑन नेक्स्ट सेशन, अदरवाइज गेट टू मच, यू नो, बड़ी तरह के योग हैं। लोगों ने जो भी नया करता है कुछ अपने नाम पे ले लेता है योग, बट मेन जो हम कर रहे हैं दैट इज इजी योग, दिस इज वेल टेस्टेड, दिस इज वेल डॉक्यूमेंटेड, सारा ये डॉक्यूमेंटेशन हो चुकी है इसके बारे में कि लोगों को क्या क्या फायदे होते हैं। और आप सब अनुभव कर रहे हो, जब से आप रूम पे कर रहे हो, या पहले नहीं करते थे या करते थे, आपको कितने फायदे हुए। अगर हम आपसे पूछना शुरू करें किसी सेशन में तो मेरे ख्याल हमें कम से कम 6 घंटे चाहिए वो सब रिपोर्ट लेने के लिए। तो लोगों को बहुत फायदा हुआ, तभी तो हम कर रहे हैं रोज ये। हमारी अब क्या है, योग इज माय आत्मा। जब तक ये आत्मा परमात्मा से नहीं मिलती ये योग चलता रहेगा, और इस जन्म में नहीं कई जन्मों में चलेगा, चलेगा ना, चलेगा योग, सिर हिलाइए, ये योग चलेगा, ये बंद नहीं होएगा, क्योंकि वी आर कन्विंस्ड वी आर गेटिंग बेटर। सो आइए आप करेंगे कुछ वार्म अप, उसके बाद धीरे धीरे चलेंगे। जैसे आपको पता है कि हम इस प्रोटोकॉल में 3 मेन चीजें करते हैं, सॉफ्ट जेंटल एक्सरसाइजेस, सूक्ष्म व्यायाम जिसके ऊपर ज्यादा टाइम स्पेंड करना है नेक्स्ट ईयर से, बहुत ज्यादा करना है। उसके बाद हम करते हैं आसन पोजिस जो हम करते हैं, और उसके बाद हम बाद में करते हैं सारा प्राणायाम के, आपको पता 8 स्टेप हैं वो करते हैं अप टू मेडिटेशन, दैट इज अ मस्ट। पहला आपका क्या है, भद्रिका, कपाल भारती, बाह्य प्राणायाम, उसके साथ एक क्रिया करते हैं अग्निशाल क्रिया, उसके बाद करते हैं उजाई, उजाई के बाद अनुलोम विलोम, उसके बाद भामरी करते हैं, भामरी के बाद उद्गीत करते हैं, फिर करते हैं हम प्राणव
that is stage of samadhi. So these stepwise answer, they are very systematic. You can't do haphazardly. You start like that and continue. अब इसको करने के लिए पहले अपने शरीर को ठीक करना पड़ेगा क्योंकि बैठ ही नहीं सकते. किसी भी पोजीशन में बैठने के लिए आपकी बॉडी सुटेबल होनी चाहिए. इसलिए जब सुबह उठते हैं तो लग जाते हैं अपने ऊपर, धीरे धीरे उठते हैं, हाथ पैर हिलाते हैं, बेड में ही लगे रहते हैं थोड़ी देर, फिर उठते हैं, फिर चलते हैं अपने कमरे में थोड़ा बहुत चलते हैं, फिर और एक्सरसाइज बढ़ा लेते हैं. धीरे धीरे इसकी इंस्टेंट शक्ति को बढ़ाना है, धीरे धीरे. सो लेट्स स्टार्ट. यू कैन स्टार्ट एनी वेयर. और जैसे जैसे आप चलते हो, धीरे धीरे जैसे शक्ति बढ़ रही है तो हम आगे आगे करना, जैसे जॉगिंग करनी शुरू कर देते हैं, सूर्य नमस्कार कर देते हैं, उसके बाद थोड़ी रेस्ट करके, ब्रीदिंग करके जेंटल हम अपना प्राणायाम शुरू करते हैं. ओके, तो लेट्स स्टार्ट. लेट्स स्टार्ट विद अवर फिंगर्स. और साथ में आपने बद्धी का प्राणायाम शुरू कर देना, ब्रीदिंग इन एंड आउट फ्रॉम योर नोस्ट्रिल एट योर ओन पेस, 2.5 seconds इन, 2.5 seconds आउट फ्रॉम द नोस्ट्रिल, माउथ इज क्लोज्ड. इसे हम कहते हैं डायफ्रामेटिक ब्रीदिंग. सारा एक्शन हो रहा है डायफ्राम पे, आपके डायफ्राम पे हो रहा है सारा एक्शन, वो ऊपर नीचे जा रहा है. लंबा गहरा सांस लीजिए. कीप योर नेक स्ट्रेट, स्पाइन स्ट्रेट, शोल्डर बिहाइंड एंड हैंड्स आर एट द शोल्डर लेवल. दिस इज वेरी गुड फॉर स्मॉल जॉइंट्स आर्थराइटिस. मेडिकल टर्म इसे कहते हैं रूमेटाइड आर्थराइटिस. साथ में पिंस एंड नीडल्स हाथों पैरों में लगते हैं, जैसे चीटियां चल रही हैं, चीटियां, गर्मी ज्यादा लगती है, ठंड ज्यादा लगती है, ग्रिप ठीक नहीं है. तो इसको करिए लगातार. घर पे आपको करना है कम से कम 5 से 10 मिनट कैरी ऑन, तभी लोग ठीक हो रहे हैं. अपनी ड्यूरेशन बढ़ा देनी हर एक चीज की. फिर ओपन अप वाइड. Right. Then make a fist. Thumb can go in. Make a tight fist. Tight. राखे बंद करो, देखो कहाँ इफेक्ट हो रहा है. सारी आर्म पे हो रहा है, अपर योर शोल्डर, और कुछ इफेक्ट नेक पे भी जाएगा. फिर खोलिए इसको, फिर बंद. मुट्ठी बंद, मुट्ठी खुली, मुट्ठी बंद, मुट्ठी खुली. वेरी गुड. अब इसको फिर वाइड करिए और फिर इसको रोटेट करिए जितना कट सकें. कहाँ तक इफेक्ट जा रहा है? शोल्डर तक इजिली. देन इनवर्ड, आउटवर्ड, सिंपल सिंपल. यू कैन मेक योर ओन मूवमेंट्स एवरी डे, डिफरेंट मूवमेंट्स. उसके बाद ऐसे पकड़िए हाथ को और पुश करिए, पुश एंड पुश. दूसरा हाथ, देन डाउन, दूसरा हाथ, ओपन अप, मेक ए फिस्ट एंड रोटेट. दिस इज वेरी गुड फॉर द अपर आर्म एंड द नेक आल्सो. क्योंकि अगर कोई पार्ट हम मूव करते हैं बॉडी का तो और कई पार्ट उसके साथ मूव करते हैं.
आगे और पीछे. वेरी गुड. ओके, रिलैक्स नाउ. कईयों को थोड़ा याद लगता होगा कि थोड़े डिस्कम्फर्ट आ रहा है, तो उसको प्यार से आप रब करो, मसाज करो. लव योर बॉडी, इसे बहुत काम लेना है, बहुत काम लेना जब तक श्वास है. प्यार करो अपने आप को. देन आर्म्स अप, ब्रीदिंग, ब्रीद आउट, ब्रीदिंग, होल्ड, नो रश, आंखें बंद, मन सहज, अंदर ही अंदर जाप करिए ओम के नाम का. ओम ओम. Breathe in, hold, breathe out, breathe in, breathe out. Now take your arms on the side, stretch, stretch. Athelias, apni ceiling ki taraf, athelien, ceiling ki taraf. स्ट्रेच, एकदम स्ट्रेच करके हाथों को भी, फिर उंगलियां जो उनको घुमाओ वहां पर, उंगलियों को ऐसे ऐसे घुमाओ, साइडवेज घुमाओ ऐसे, ये ऐसे किसी भी, जैसे डांस कर रहे हैं हम, हर वक्त हम डांस करते हैं. डांसिंग इज द बेस्ट थिंग. डांस करो, लाफ्टर करो, लाइफ इज ए डांस. Life is a dance. Life is a dance. Let's all dance together. अपनी शक्ति को बढ़ाने के लिए, प्राण शक्ति जो है उसको बढ़ाने के लिए, as you know there are various ways we do it. सुबह सुबह ओम का जाप करो, शक्ति बढ़ जाएगी. अनुलोम विलोम करो, any breathing exercise they will increase. And then what else we do? नेल रबिंग, उससे भी आपकी प्राण शक्ति बढ़ेगी. फिर खाने से शक्ति बढ़ती, क्या खा रहे हैं, कितने समोसे एंड गुलाब जामुन एंड कचौरियां खा रहे हैं, या खा रहे हैं ग्रीन वेजिटेबल्स, बीटरूट, कुकम्बर, टमाटो एंड वेरियस फ्रूट्स, वो खा रहे हैं या कि समोसे ही खा रहे हैं, वो भी खाने पड़ते हैं कभी कभी, कोई नहीं, ठीक है, खाने पड़ते हैं कभी कभी, खाइए. पर उस दिन प्राणायाम डबल करना है. ये पार्टी हो रही है ना आजकल, क्रिसमस पार्टी, न्यू ईयर पार्टी, बर्थडे पार्टी, वेडिंग पार्टी, पार्टी पार्टी, सो इससे भी हमारी प्राण शक्ति बढ़ रही है. और कैसे बढ़ती है, जब हम ये करते हैं, ये वाला. फर्स्ट ब्रीद आउट, देन ब्रीद इन, गो अप. यहां हम उसके मांग रहे हैं, हे प्रभु, राधा रानी, कृपा करो हम पर, तेरी महिमा अपरंपार, राधे रानी कृपा करो. मांग रहे हैं शक्ति उससे, जो शक्तिमान है, जो सब कुछ दे सकता है, उससे मांग रहे हैं, हमें शक्ति दो, हे राधा रानी हमें शक्ति दो. तेरी महिमा अपरंपार, तेरी महिमा अपरंपार, मैया हमें दे दो शक्ति, तेरी महिमा अपरंपार, तेरी महिमा अपरंपार, ओ मैया हमें दे दो शक्ति, दे दो शक्ति, दे दो शक्ति, दे दो शक्ति, दे दो शक्ति. और कहां से प्राण बढ़ता है हमारा, ये हमारी लाइफ फोर्स, वाइटल एनर्जी कहां से बढ़ती है, जब हम खूब हंसते हैं,
जब खूब हंसते हैं हमारी बढ़ती है औरों की भी बढ़ती है, जिसको हम हंसाते हैं लाइफ इज अ डांस, लाइफ इज अ फेस्टिवल, लाइफ इज अ फेस्टिवल, लिव फॉर द मोमेंट। Come on, laughing exercise now. Come on. So up and down, sideways. Go on breathing in and out from the nostril. When you breathe in, inhalation. Yoga terms में क्या कहते हैं उसको? पूर्वक. When you breathe out, that is your rechak. When you hold the breath, that is your kumbhak. Kumbhak. Carry on. Breathing पूर्वक. Breathing out, rechak. Kumbhak we don't do much. Only in few steps of pranayama we do kumbhak. Okay, now we are quite active here. So we are going to go up over the head. Yes, as far you can go. Agar nahi jati to iski help lo, dusre haath ki. Usko push karo, push. This is very good for your upper arm, whole upper arm, the shoulder especially. And you bend your elbow, so good for your elbow problem also. Then let it go. Other one, इसे भी आगे push करो. Spine is straight and smile on your face. Good. Very good. अब करेंगे थोड़े side movement because body is quite active now. So, breathe in, arm is at the shoulder level, stretch out, take it up, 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 over the head. Then take it back, other one, up, up, up. See? Okay. Now, here, breathing at the shoulder level, going up. Now, this hand is going toward this side. Depending upon your flexibility, either you are touching the chair or your hand is going to touch the ground. Stay there for a short time. Vakar, sideways movement. Now this one, stretch, take it up slowly, no rush, no jerks. This hand, right hand is going towards the ground. Very good. Come up now. Now you have done upper arm. Now we will do the neck movement as we do the neck exercise. Again, you go at your own pace. If there's any problem in the neck, be gentle to your neck. Okay, so breathe in, look up,
Breathe out, look straight. Then breathe out, go down. Then breathe in and look straight. Now breathe in, go towards your right shoulder. Here you are getting many benefits. As you are doing your neck movement, you are activating your thyroid gland, parathyroid gland, your throat, the vocal cords, plus get rid of extra fat from the neck. नेक लगेगी जैसे लंबी हो गई, लंबी तो नहीं होगी क्योंकि वर्टिब्रा तो सेम ही है, पैर चला गया इसकी वजह से. देन ब्रीद आउट एंड लुक स्ट्रेट एंड ब्रीद इन एंड गो टुवर्ड द लेफ्ट शोल्डर. एंड वी आर लुकिंग एट द लेफ्ट साइड. Then breathe out and look straight. Now let's say you have got neck problem and you have gone for the physiotherapy. Yes, so what we do then? We give support of our hand, you know, so that we can control our movement. As soon as you start getting pain, you stop there and then. Let's say I've got not severe pain, but some pain in my neck. So I will put my hand here first on my side of my forehead. Now I'll move very gentle. Sudden quick movement of the neck give you more problem. At this stage we have got brittle bones, that is bones are very weak. Our muscles have gone practically, ligaments have gone with the age. So be gentle with yourself. Very gently you're moving. Then come back. Same thing other side. You have to do your own variations depending upon your condition. Then you come back, then you can put your hand on their cheek and do the same thing. This is for the people who are suffering from neck ache. They have to start like this in the beginning, and when they are getting better, just as aapki halat aur achhi ho rahi hai, then you can do without putting the hand on your this side of the forehead and the cheek. See? Here you can control yourself better. And then come back. Same thing here. Very, very gentle with yourself. Then come back. And if there is a pain, don't do like this. No. Please don't do like this. You have to be very careful with your neck. And most of us are getting neck problem. Most of us, because we do quick movement. No, quick movement. Plus you can get dizziness, vertigo, chakkar aate hain. Jab suddenly move karoge na, to chakkar bhi aayenge. Isliye ye badi gently isko karna hota hai, neck ki sari. To ye humne kar liya apna neck ka, this is also we cover nicely. Then coming to your abdomen, when we do our Kapalbhati, we are doing enough exercise down there to activate all the organs. Jitne bhi organs yahi hain, yahi hame takleef de rahe hain. Kyunki hamara digestion theek nahi hai. Constipation hame rehti hai. Irritable bowel syndrome bhi hai. Aur bhi kai problems hain. Diabetes bhi hai. Liver bhi fatty hai. Gallstone ho jate hain. Gallbladder jo under hai. स्प्लीन इधर है वो भी काम नहीं करती. सारी गट ही हमारी बुरी तरह बिहेव कर रही है और उसकी कई बीमारी हैं. उनको हम ठीक करते हैं अपना कपाल भारती से. जब हम करते हैं काफी टाइम हम स्पेंड कर रहे हैं कपाल भारती के ऊपर, और सारे जो नीचे वाले हमारे ऑर्गन्स हैं रिप्रोडक्टिव ऑर्गन उनको भी हम एक्टिवेट कर रहे हैं. और कई ऐसे प्राणायाम है जिससे अगर आपको प्रोलैप्स है, बच्चेदानी नीचे गिरती है, उसको भी लिफ्ट कर सकते हो. और कईयों का तो ब्लैडर ही नीचे चला जाता है, वो भी ऊपर आ जाता है. ये सब करने से कई लोगों की ऐसी चीजें हम देख रहे हैं. जब हम करते हैं वॉच अपना आस्था चैनल, उसमें लोग बता रहे हैं कि इतने 16 साल से हमें प्रॉब्लम थी, हम ठीक हो गए हैं. तो विद फुल फेथ
Now we will start our pranayam. पहला हम भद्रिका कर ही रहे थे, इसको और मॉडिफाई करते हैं, अपने लंग्स को और एक्टिवेट करते हैं ताकि प्रॉपर एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो, वहां हमें और ऑक्सीजन मिले। तो भद्रिका में सबसे पहले ये है आपका ध्यान मुद्रा या ज्ञान मुद्रा, ऐसे रखिए एंड गो ऑन ब्रीदिंग इन एंड आउट एंड गो ऑन चैंटिंग इनसाइड। जो भी नाम आप जपते हैं घर पर, जो शब्द, जो वट एवर मंत्रा यू डू, कैरी ऑन, गो ऑन ब्रीदिंग। चलिए अब और अटेंशन दे रहे हैं अपने लंग्स को, जो चिन्ह मुद्रा दैट इज अपसाइड डाउन योर ज्ञान मुद्रा एंड फोकस योर माइंड। जो हमारा लोअर पार्ट है लंग्स का, देयर आर टू लोब्स राइट एंड लेफ्ट, उसमें भी एक में दो लोब्स हैं, एक में तीन है। राइट साइड पे तीन लोब होते हैं, लेफ्ट पे दो होते हैं क्योंकि बीच में हार्ट की जगह है। तो चिन्ह मुद्रा से करिए, ब्रीद इन एंड आउट लंबा गहरा सांस एंड मेक श्योर योर चेस्ट इज एक्सपेंडिंग व्हेन यू आर ब्रीदिंग इन। यू कैन पुट वन हैंड हियर, वन हैंड ऑन योर टमी एंड सी द इफेक्ट, फील द इफेक्ट योरसेल्फ। सांस लेने से चेस्ट बढ़ रही है और स्टमक भी बाहर आ रहा है, क्योंकि जो डायफ्राम है जिसकी मूवमेंट से ये सब कुछ हो रहा है वो नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है तो एब्डोमिनल ऑर्गन को बाहर पुश कर रहा है, और जब ब्रीद आउट करते हैं तो उल्टा हो जाता है, डायफ्राम ऊपर आ रहा है क्योंकि हमने थ्रो आउट करनी कार्बन डाइऑक्साइड। तो जो लंग्स हैं वो स्क्वीज करते हैं, इसलिए चेस्ट इज स्क्वीजिंग, और ये जो स्टमक है वो अंदर चला जाता है क्योंकि डायफ्राम ऊपर आ रहा है। जब आप लेटते हो तो ये करने का ज्यादा अभ्यास करिए, आपको ज्यादा फील अच्छा होता है। चलिए हमारी चिन्ह मुद्रा चल रही है अभी भी, और हमारा पूरा ध्यान है हमारा लोअर पार्ट ऑफ अवर लंग्स, वहां पर अच्छा काम हो रहा है लंग्स का, जहां पर होगा एक्सचेंज ऑफ गैसेस विच इज गोइंग टू प्योरिफाई अवर ब्लड। चलिए इसके बाद हम कहते हैं आप कपाल भाती शुरू कर लो, और कपाल भाती शुरू करने से जितने भी उसके हैं प्रिकॉशन उनको हमेशा अपना ध्यान रखना है। जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर है, हार्ट प्रॉब्लम है, एसिडिटी है, बहुत ज्यादा बैक एक है, वो करते हैं धीरे धीरे, और जिनकी मेजर सर्जरी हुई है दे डोंट डू फॉर 4 to 6 months, और जिनकी माइनर सर्जरी हुई वो भी कुछ वीक नहीं करते, देन दे स्टार्ट डूइंग इट ऑन द इंस्ट्रक्शन ऑफ द योगा टीचर, कौन सा करना है कौन सा नहीं करना, कितनी देर करना है, वो सब बता देते हैं आपको। अगर आप प्रेग्नेंट हो तब भी आप नहीं करते, अगर प्रेग्नेंट होना चाहते हो तो भी आप नहीं करते, और अगर हेडेक हो रही है स्वीयर तो डोंट डू इट, गिडीनेस वर्टिगो डोंट डू इट, अगर आपको ग्लूकोमा है, अगर स्वीयर टाइप का ग्लूकोमा है तो बिल्कुल नहीं करनी कपाल भाती, अगर माइनर है तो उसमें वेरी जेंटली आप कर सकते हैं। तो ये सब चीजें आपने ध्यान में रखने के, हमें तो पता नहीं कि आपको क्या प्रॉब्लम है और आपको ये नहीं पता कि मुझे क्या प्रॉब्लम है, इसलिए बार बार हम रिपीट करते हैं।
तो कपाल भाति शुरू करेंगे, उसमें हम लगाते हैं अब इसी को प्राणायाम को कंटिन्यू करेंगे, भामरी प्राणायाम सॉरी बद्रिका प्राणायाम विच एडी मुद्रा, ये है एडी मुद्रा, मुट्ठी बंद फिस्ट मुद्रा, दिस इज फर्स्ट मुद्रा। व्हेन वी वर इन द मदर्स वूम, जब माँ के गर्भ में थे तो यही मुद्रा थी हमारी। मुट्ठी बंद आए जगत में, हाथ फैलाए जाएंगे, मुट्ठी बंद आए जगत में हाथ फैलाए जाएंगे, तो मुट्ठी और करिए कपाल भाती एंड कॉन्सेंट्रेट ऑन द अपर पार्ट ऑफ योर लंग्स, अपर पार्ट करिए कपाल भाती, वन स्ट्रोक वन सेकेंड, अगेन डिपेंडिंग अपॉन योर कंडीशन, आपकी जो शक्ति होगी उसके अनुसार होगी, आइदर स्लो और मीडियम। ये प्राणायाम जो है ये बड़ा अच्छा हार्ट के लिए, लंग्स के लिए। इसमें हमारा पूरा ध्यान है हमारे अपर लोब ऑफ अवर लंग्स, चलिए लंग्स को और एक्टिवेट करने के लिए देयर आर सो मेनी स्टेप्स वी कैन डू। फर्स्ट ऑफ ऑल ब्रीद इन, स्प्रेड योर आर्म्स अप इन द एयर, कम डाउन, ब्रीद इन स्प्रेड कम डाउन, देन हम करते हैं ये, दिस इज अवर लंग पॉइंट, इसको करिए जेंटली, आपकी बोन्स बड़ी नाजुक है इस उम्र में, तो बी केयरफुल, चलिए द नेक्स्ट वन इज फॉर योर लंग्स एंड योर शोल्डर आल्सो, लंबे गहरे सांस, लंबे गहरे सांस, वेल डन। द नेक्स्ट वन बद्री का प्राणायाम चलता जा रहा है, नेक्स्ट और इंक्रीज करते हैं, ऊपर जाते हैं हाथ खुलेंगे, नीचे मुट्ठी बंद होगी, इसको करेंगे हम थ्री स्ट्रेंथ पे, थ्री पावर्स, थ्री पावर्स में करेंगे अकॉर्डिंग टू अवर ओन कैपेसिटी, ओके, दिस इज माय स्लो, स्लो विद अ स्माइल, वेल डन, यू आर डूइंग वेल, स्लो, वी आर वेरी वेरी फीबल, बहुत हम कमजोर हैं, पर वो कहते हैं योगा टीचर कह रही है करो एक्सरसाइज, बैठना नहीं, इवन ऑन द व्हील चेयर यू आर सपोज्ड टू डू इट, डू अकॉर्डिंग टू योर बॉडी कंडीशन, यू कैन डू ऑन द चेयर, यू कैन डू सिटिंग ऑन द सोफा, यू कैन लाई डाउन ऑन योर बेड,
एंड डू एवरीथिंग. तो हम जरा स्लो कर रहे हैं. अब जैसे जैसे करना आगे किया हमने, हमारी बॉडी और एक्टिव हो रही है. तो अब आएंगे मीडियम स्पीच. मीडियम स्पीच, मीडियम स्पीच. कैरी ऑन फ्रेंड्स, वेल डन. दिस टाइम इज वेरी प्रेशियस. अब और ताकत आ गई जवानों, जवान है इस समय हम. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Very good. See how much prana has activated. By exercise, we activate our prana shakti. Oxygen is going more, more and more, and make every cell of the body active. जो सो रहा था उसको जगा दिया. योगा इज जागृति, जागृति योगा. जगाते हैं हमको, सोए हूं हमको जगाते हैं योग. नाउ टेक फ्यू डीप ब्रेथ्स फ्रॉम द नॉस्ट्रल एंड एक्सहेल फ्रॉम द माउथ. Carry on, carry on. Leg exercises. Oh,
विश्व हरि
अपने मन को तुम मंदिर बना, अपने मन को, अपने मन को, अपने मन को तुम मंदिर बना, अपने मन को, अपने मन को, अपने मन को तुम मंदिर बना, प्यारे दर्शन तो हो जाएगा, प्यारे दर्शन तो हो जाएगा, प्यारे दर्शन तो हो जाएगा, प्यारे दर्शन
तो हो जाएगा प्यारे दर्शन तो हो जाएगा। Dear friends, you know what Swamiji says? It is quite interesting. लोग बोलते हैं मोक्ष के बारे में, मोक्ष, what is मोक्ष? मोक्ष योग करने से हर एक जितने भी हमारी इंद्रिय हैं, organs हैं, सबका मोक्ष हो जाएगा। आंखों का मोक्ष नहीं होगा जब आंखें ठीक हो जाती हैं, ये तो बड़ी प्रॉब्लम है आंखों की इस उम्र में, ग्लोकोमा, कैटरेक्ट, डबल विजन, दो दो चीजें नजर आ रही हैं और सितारे नजर आ रहे हैं। तो इसका मोक्ष होता है प्राणायाम करने से, एक्यूप्रेशर करने से। कानों का सुनाई नहीं देता सुनाई नहीं देता, इसका मोक्ष होगा जब हमारी हेयरिंग बढ़ेगी। इसी तरह नेजल पैसेजेस का, माउथ का, टीथ का, गम का मोक्ष होगा प्राणायाम करने से। यहाँ आ जाओ, थायराइड ग्लैंड, दो ग्लैंड होते हैं, इसके दो लोब्स होते हैं, ऐसे बीच में कनेक्शन होते हैं, इसे कहते हैं ब्रिज, इस्टमस, दो बड़े लोब्स हैं और इसके पीछे चार छोटे छोटे लोब्स हैं पैराथायराइड के। इसको एक्टिवेट करते हैं, हम कर रहे हैं ना एक्टिवेट सुबह से। और साथ में ये है हमारा साउंड बॉक्स, वॉइस बॉक्स जिसे कहते हैं वोकल कॉर्ड, वो भी एक्टिवेट हो रहे हैं जिससे मैं बोल रही हूँ। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इस उम्र की, आपकी वॉइस जा रही है नीचे, लोगों को पता ही नहीं लगता आप क्या बोल रहे हो, इतनी लो टोन होती है। फिर आगे आ जाओ, थायमस ग्लैंड को किया, हार्ट लंग्स को मोक्ष दिया, बाजुओं को ऑलरेडी मोक्ष दे दिया इतनी एक्सरसाइज करके, अब पेट को और करेंगे कपाल भांति करके कुछ टाइम। तो आइए करते हैं अब कपाल भांति। तो पूरा मोक्ष होता है योग प्रैक्टिस करने से, हर रोज इसको करना है। टाइम तो हमारे पास बहुत है, सब रिटायर्ड है मोस्ट प्रॉब्ली, यस, अगर काम पे भी जाना है तो एडजस्ट करना पड़ता है अपना टाइम। करना एवरी डे है विदाउट फेल, वेदर यू आर परफेक्टली हेल्दी और यू आर सफरिंग फ्रॉम एनी डिजीज। तो इसमें यही है कि जितना हो सके अपने दोस्तों को ज्वाइन कराओ अपने साथ। अब तो एक ही बात है, और कोई बात है ही नहीं, योग, योग एंड योग, बिकॉज योग इज माई आत्मा, माई सोल। और इसकी एडिक्शन हो जाती है, जैसे चाय की एडिक्शन होती है ना, और कई चीजें खाने की एडिक्शन होती है, जलेबी खाने की एडिक्शन होती है। लोग कहते हैं जलेबी नहीं खाती तो मुझे सिर दर्द हो जाती है, एडिक्शन है। चाहे मैं ना पीऊं तो मुझे भी मुश्किल पड़ती है, पर स्वामी जी को मत बताना, ये स्वामी जी को मत बताना कि मैं चाय अभी तक पी रही हूँ, मैं पीती हूँ चाय। चलिए जैसे गाड़ी चले इसको चलाना है, चलिए कपाल भांति करेंगे विद वेरियस मुद्रास। आप सबको पता सारी मुद्रास, विल ट्राई टू कवर सम ऑफ देम। हमेशा इस उम्र में हमारी मेन प्रॉब्लम है हमारी डाइजेशन और क्या है, जॉइंट पेन्स, कहीं ना कहीं दर्द हो जाती है, पता नहीं कहाँ से आ जाती है सडनली। ठीक है, तो करेंगे वायु मुद्रा। द टिप ऑफ द इंडेक्स फिंगर टचिंग द बेस ऑफ द थंब, थंब इज रेस्टिंग, दिस इज वेरी गुड टू गेट रिड ऑफ। ज्यादा जो हमारी वाता की प्रॉब्लम है, गैस, गैस पांच तत्व है ना, जब ये इम्बेलेंस होते हैं तो डिजीज बन जाती है। कफ, पिता एंड वाता, जब इनका इम्बेलेंस है दैट इज डिजीज। आयुर्वेदिक अकॉर्डिंगली हमें पता है ना पांच तत्व, ये बड़े पांच तत्व बड़े इंपॉर्टेंट हैं। ये क्या है हमारी फायर, ये क्या है एयर, और ये है आकाश, ओपन स्पेस जो सारे शरीर में है, ओपन स्पेस। उसी की वजह से जो हमारा प्राण ऊपर नीचे जा रहा है, स्पेस की वजह से। अगर रास्ता बंद होगा तो कैसे निकलेंगे उस रास्ते से, इसी तरह ये प्राण जो है कैसे मूव करेगा अगर रास्ता होगा, स्पेसेस ओपन होंगे।
और ये नेक्स्ट इज पृथ्वी धरती माता और ये क्या है वाटर वरुण देवता। तो जब हम इनको ज्वाइन करते हैं तो कई बीमारियां दूर हो जाती हैं क्योंकि ज्वाइन करने से वो करते हैं एक्टिवेट ऑर्गन उसको जहां पर आपकी प्रॉब्लम है। ये वायु मुद्रा अग्नि एंड एयर मिल रहे ये करेगा बैलेंस मेरा जितनी भी वायु की प्रॉब्लम्स हैं और मेन है आपके जॉइंट पेन्स और पेन एनीवेयर वेदर दैट इज योर हेडेक और मेंस्ट्रुअल पेन यंग लोगों में होती है ना हमें भी हुई थी ना मेंस्ट्रुअल पेन उसको भी तब तो पता ही नहीं था कि ये मुद्रा होती है नहीं तो हम भी लगा लेते उस समय कुछ नहीं पता था पर उसमें हमारा कसूर थोड़ा है हमें स्वामी जी मिले ही नहीं उस समय हमें मिले ही नहीं स्वामी जी ये जब कोई स्वामी मिलेगा जब भगवान की कृपा होगी तो बिन हरि कृपा मिले नहीं संता बिन हरि कृपा मिले नहीं संता जब उनका अनुग्रह होगा प्रभु का तभी कोई संत आएगा आपको राह दिखाने। तो हमें तो बड़ा ही प्यारा संत मिला जिसने बता दिया अपने शरीर को ठीक करो स्टे ऑलवेज हेल्दी एंड यंग कम ऑन स्टे हेल्दी एंड यंग। वायु मुद्रा अ वन स्ट्रोक वन सेकंड डिपेंडिंग अपॉन योर ओन कैपेबिलिटीज आइदर स्लो और मीडियम अच्छा खासा धक्का लगाना इस पेट को सारी प्रॉब्लम ये है खासकर इस उम्र में है कॉन्स्टिपेशन विच इज गिविंग अस ऑल द डिजीजेस ये डायबिटीज इसके भी कई कारण है डायबिटीज के भी डायबिटीज तो हर डिजीज के साथ है आप देख लो जिन लोगों को नींद नहीं ना आती ये कारण है डायबिटीज और जो लोग नहीं ज्यादा सोते उनको अगर नहीं है डायबिटीज तो हो जाएगी क्योंकि साइकिल ऐसे काम करता है। सो डायबिटीज हेयर लीवर प्रॉब्लम हेयर फैटी लीवर हम सबको है अगर हम टेस्ट करवाने जाएं तो क्योंकि हमारा खाना बड़ा गलत था और हम एक्सरसाइज नहीं करते थे ठीक है और उसके नीचे आ जाते हैं हमारा गाल ब्लैडर और इधर आ जाती है स्प्लीन सारी गट यही है स्टमक ड्यूडेनम ड्यूजनम स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन गोइंग डाउन टू रेक्टम एंड एनस। तो जितनी भी प्रॉब्लम है इन सब की खत्म होंगी पीछे हमारी किडनी उसको एक्टिवेट करेगा यही कपाल भाती और लंग्स के लिए बड़ा अच्छा कपाल भाती। एस्थमा पेशेंट को ज्यादा लंबा करना चाहिए कपाल भाती भी अनुलोम विलोम के साथ। चलिए हमारी मुद्रा है वायु मुद्रा कीप योर नेक्स्ट स्टेट स्पाइन स्टेट शोल्डर बिहाइंड वी आर एक्टिवेटिंग ऑल अवर chakras there are 7 to 8 chakras in whole body they are staying on your spinal cord sabse niche hai aapka root chakra swadhani sthan chakra then manipur chakra then heart chakra then throat chakra then agya chakra aur bindu chakra yahan jise 8th keh rahe hain aur ye hai crown in sab ko activate ye hamare hain energy सेंटर्स। जब हम करते हैं एक्सरसाइज प्राणायाम उनको हम एक्टिवेट करते हैं इसलिए कहते हैं सीधा बैठिए क्योंकि वो वहां बेचारे सीधे उसके ऊपर बैठे हुए हैं अगर हम सीधा नहीं बैठेंगे तो वो एक्टिवेट प्रॉपर नहीं होंगे और बैकेज भी होगी क्योंकि पोस्चर ठीक नहीं इसलिए बार बार कहते हैं सीधा बैठिए नेक स्टेट पॉइंट स्टेट शोल्डर बिहाइंड मन सहज मन को पहले सहज करना है कपाल भाती विद वायु मुद्रा। गिव अ गुड स्माइल और अपना मन को ले जाओ जो आपको प्रॉब्लम है बिकॉज दिस इज गोइंग टू कवर द होल सिस्टम सिस्टमैटिक ट्रीटमेंट सिस्टम को ठीक करेगा या गेट टू द रूट कॉज ऑफ द प्रॉब्लम।
लेफ्ट नी में प्रॉब्लम है, अपने मन को ले जाओ और टच भी कर सकते हो उसको, प्यार से टच करो, मेरी नींद जल्दी ठीक हो जा, मैं कर रही हूँ कपाल भाती। चलिए नेक्स्ट वन इज प्राण मुद्रा, टिप ऑफ द रिंग फिंगर एंड द लिटिल फिंगर विद द थंब एट द टॉप, इससे हमारी प्राण शक्ति बढ़ती है। दिस इज द मोस्ट इफेक्टिव मुद्रा आउट ऑफ ऑल द मुद्रास, प्राण ऊपर नीचे जाएगा अच्छी तरह इससे, और इससे कॉन्सेंट्रेशन भी बढ़ती है, साथ में इट्स गुड फॉर द आई साइट, विजन की प्रॉब्लम में इसको लगाइए, और भी कई चीजों में ये हेल्प करती है, क्योंकि दिस इज अ वेरी कूलिंग, कोई भी बीमारी है आपको इस मुद्रा को जरूर करो। Carry on, you're doing very well. Next is Apan Mudra. To take away all the toxins. Toxins are all over the body. So take away all the toxins. इसमें आप एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, इफ यू आर फीलिंग ओके मूव योर बॉडी, उसका और फायदा होगा, एक्सरसाइज होगी साथ में फॉर वेट रिडक्शन एंड एक्टिवेशन। देखो चेस्ट की कितनी मूवमेंट हो रही है, तो लंग्स को फायदा होगा, हार्ट को फायदा होगा, हार्ट को भी एक्सरसाइज चाहिए, नॉट टू गेट दिस पेल्पिटेशन एंड वेरियस अदर प्रॉब्लम्स ऑफ द हार्ट। कितनी प्रॉब्लम्स हो रही है हमें हार्ट की, पेल्पिटेशन, और डॉक्टर कहता है आपको है एट्रियल फिब्रिलेशन और कई और बीमारी है हार्ट की। कैरी ऑन विद अ स्माइल, कपाल भारती, उतने करना जितना आपकी बॉडी आपको अलाउ करे, यहाँ से थक के नहीं जाना अपने वापस कमरे में, यहाँ से तो एक्टिव होके जाना है। स्माइल दीजिए, स्माइल, 30th ऑफ दिसंबर नया साल आने वाला है, प्रभु सबके लिए अच्छा लाए नया साल। चलिए द नेक्स्ट वन इज अपान वायु मुद्रा, वायु मुद्रा देन अपान मुद्रा, दिस इज अ वेरी वेरी गुड मुद्रा, cover all the problems, even the heart, breathlessness, blood pressure and other organs are getting activated, all jitne organs hain sab ki gandagi bahar nikalta hai ye, throw out everything, heart ke liye bada acha hai ye, jinko palpitation hai na unke liye, jinko breathlessness hai upar niche jaate saans phoolta hai, तो जाने से पहले करिए 5 से 7 मिनट इसको, सारा दिन इसको करते रहो, मैं तो कहते हैं इस उम्र में सारा दिन जहां बैठे हो ये मुद्रा लगा लो, ये और वायु मुद्रा बस। चलिए अब ठंड तो बहुत लगती है, इस समय तो नहीं लग रही क्योंकि इतनी एक्सरसाइज की है, जस्ट टू रिमेम्बर एवरीथिंग यू नो, लिंग मुद्रा, अगर आपको बहुत ठंड लग रही है, आपकी आवाज भी नहीं निकल रही, स्लीप प्रॉब्लम है, या आपको
बोलने की प्रॉब्लम है, स्पीच उसके लिए बहुत अच्छी है और साइनसिस को ओपन अप कर देगी, जितनी नेजल प्रॉब्लम्स है उनके लिए भी। लिंग मुद्रा, उंगलियों को जोड़ लो, एक अंगूठे को ऊपर कर देना, राइट और लेफ्ट डजंट मैटर। वेल डन। अब करेंगे कुछ हम आसन। सबसे पहले हमेशा अगर आपके पास टाइम नहीं है, ट्राई टू डू मुंडूक आसन फॉर लॉन्ग टाइम, 5-7 मिनट दो इसको, उसके बाद कर लो, लेट कर आप कर लो अपना पवन मुक्त आसन। जिन लोगों को डायबिटीज है या पेट की जितनी भी प्रॉब्लम है उसमें ये सब हेल्प करेगा। ज्यादा टाइम नहीं है सब आसन करने का, तो आप ये दो जरूर करें, मंडूक आसन एंड पवन मुक्त आसन, और देखो फिर शरीर कैसे खुलता है। तो करेंगे हम इस समय मंडूक आसन, मुट्ठी बंद, अंगूठा अंदर, पुट इट एट द लेवल ऑफ योर नेवल, लिफ्ट अप योर स्पाइन, फर्स्ट मेक योर स्पाइन स्ट्रेट, ब्रीद इन, breathe out fully and then squeeze your stomach and come down slowly, slowly go down, look at the ground, then lift your head up and do Kapalbhati if you can do. घर पे ट्राई टू डू इट स्लोली एंड स्लोली, इंक्रीजिंग फ्रॉम 10 सेकेंड टू 1 मिनट टिल द फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी, देन सेकेंड वीक ऑनवर्ड विल गो टू 1.5 मिनट। यस, दैट्स द आइडिया। देन ब्रीद इन एंड कम अप स्लोली, second pulse left and at the navel, right at the top, breathe in, breathe out fully, squeeze your stomach, acche massage do, and then go down slowly, look at the ground, lift your head up and do Kapalbhati. Then breathe in and come up. Next, right hand at the left, right side at the liver, left at the spleen. Squeeze it in. You have to dig it in nicely. Agar fat hai raaste mein, to dig in karna padega. Then breathe in and breathe out fully and try to go down if you can go down. Sometimes it's not easy if there's a lot of fat on your tummy. Do Kapalbhati while sitting. Never force yourself. Do your own variations, but make sure the variations are safe.
वेल डन. अगर लीवर को ज्यादा इफेक्ट करना है तो पुट योर राइट हैंड फर्स्ट, क्योंकि लीवर इस तरफ है, पैनक्रियास को बेनिफिट होता है क्योंकि बीच में है. राइट हैंड एट द नेवल, लेफ्ट ऑन द टॉप. ब्रीद इन, ब्रीद आउट फुली एंड गो डाउन स्लोली. लिफ्ट योर हेड अप एंड डू कपाल भाती. And breathe in and come up slowly. Kidneys को भी activate कर लीजिए पीछे थोड़े मुक्के मार के. The level is from your umbilicus going back. उसके ऊपर छोटी gland होती है जिसे कहते हैं adrenal. वो control करती है हमारा blood pressure भी. So mandukasana is a must. अगर टाइम नहीं है आपके पास ज्यादा और करने को, लेट के कर लीजिए वो पवन मुक्तासन. अगर लेट नहीं सकते, कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है, तो चेयर पे ही कर लो. होल्ड योर राइट लेग अप एंड इफ इज नो नेक प्रॉब्लम, ब्रिंग योर नोज क्लोज टू योर नी. Then take it down slowly. Other side. Sometimes you can do with the help of a stool. If you can't lie down, the stool will help us. See? Stool will help us. नहीं कर सकते ना, टांग ऊपर भी नहीं ला सकते, इतनी प्रॉब्लम है, तो स्टूल के ऊपर ऐसे कर लो. फिर इसको नीचे ले जाओ. अब दोनों करना मुश्किल होता है चेयर पे, क्योंकि कहीं फॉल ना हो जाए, इसलिए बेस्ट है लेट के करो. अब बटरफ्लाई भी कर सकते हो स्टूल के ऊपर रख सकते हैं. ठीक है, और भी बड़े आसन कर सकते हैं स्टूल के ऊपर. और लेट्स मूव बैक टू अवर प्राणायाम. अनुलोम विलोम, विच इज ए मस्ट प्राणायाम फॉर एवरीवन. इन प्राणायाम से हमें फायदे होने हैं. अगर हमारी बॉडी इतनी अच्छी नहीं है कि हम सारे आसन करें, प्राणायाम पे सारा टाइम स्पेंड करिए, बीच बीच में सॉफ्ट जनरल एक्सरसाइज कर लो. दैट इज मोर देन इनफ फॉर द पीपल हु आर नॉट वेरी फिट. क्योंकि आई देखिए हम चेयर योगा क्यों करते हैं, इसलिए करते हैं, कई लोग नहीं कर सकते अपने मैट के ऊपर जाकर नीचे, तो उनके लिए चेयर योग करते हैं और इतने आसन कर सकते हैं चेयर योगा के ऊपर. चलिए लॉन्ग विलोम. ट्राई टू टेक लॉन्ग डीप ब्रेथ deeply rhythmically. राइट नॉस्ट्रल बंद किया, जेंटल प्रेशर. इसको तोड़ना फोड़ना नहीं ऐसे करके, क्योंकि वो प्रॉब्लम होगी, वो पैसेज होगा वो नैरो हो जाएगा, इसलिए जेंटल प्रेशर. और हम इसमें यूजली लगाते हैं वायु मुद्रा. Breathe in from the left nostril, lamba gehra saans andar. Then close the left nostril with these two fingers, the middle and the ring. Usse par gentle pressure on the left nostril. Aur saans bahar chhod dijiye right se. Keep in mind ke ड्यूरेशन जब हम बिगनिंग में करते हैं तो इक्वल होना चाहिए. जैसे जैसे आपका अभ्यास बढ़ेगा
ट्राई टू टेक आउट लॉन्गर टाइम, उससे और फायदा होगा, जहाँ की सारी जो अंदर की है टॉक्सिन्स निकल जाए। पर धीरे धीरे अभ्यास के साथ चलना, स्टेप वाइज, क्योंकि एकदम तो सारी चीज नहीं समझ आती, नहीं कर सकते, अभ्यास चाहिए। और जैसे जैसे अभ्यास बढ़ेगा तो और भी कई चीजें ऐड करनी होती हैं, जिसे हम कहते हैं एडवांस योगा। चलिए, ब्रीथ इन फ्रॉम द लेफ्ट नॉस्ट्रल, जेंटल डीप, और हर एक श्वास के साथ ओम का उच्चारण इनसाइड। Then close the left nostril with these two fingers, middle and the ring. Gentle pressure on the left nostril. Exhale from the right. Then breathe in from the right nostril. Then close the left right nostril with the right thumb. Exhale from the left. बस यही है, एक साइकिल बन गया उसका, अनुलोम विलोम का, चलते चलिए अब आगे, अंदर ही अंदर जाप करिए और लगातार। और इससे सारा जितनी प्रॉब्लम्स है हमारी, फिजिकल, मेंटल, स्पिरिचुअल, सोशल, इमोशनल, सब इसी से ठीक होंगी। कोई भी बीमारी है आपको, स्किन की प्रॉब्लम है, ड्राइनेस ऑफ द स्किन, खासकर विंटर में हम लोगों को काफी ड्राई स्किन हो रही है, खासकर जो लोग गोल्डन एज के हैं उनको ज्यादा होती है। उसके कई कारण है, व्हाई वी हैव ड्राई स्किन, वुड यू लाइक टू नो व्हाई वी हैव ड्राई स्किन? नॉट ड्रिंकिंग इनफ वाटर। वेरी क्लेवर यू आर माय फ्रेंड, वेयर आर यू? ड्रिंकिंग नॉट, अच्छा तो यही टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सारा दिन हम खारिश करते रहते हैं, नहीं करते हो आप भी खारिश सारा दिन? Do you go on scratching all day? Very clever you are then. पानी की कमी से, और दूसरी क्या बात है? थोड़ी देर छोड़ दो अपना अनुलोम विलोम, उसका जवाब दे दो, खोल लो अपने आप को। और क्या कारण है कि हमारी स्किन इतनी इची है, हम दिल करते हैं उसको बस करते ही जाएं ये? कारण है हार्ड वाटर, वेरी गुड। नेक्स्ट, व्हाट इज अनदर कॉज? नॉट क्रीमिंग योर बॉडी प्रॉपरली, नॉट क्लीनिंग योरसेल्फ, और क्लीनिंग टू मच, नॉट क्लीनिंग, नॉट क्लीनिंग एंड क्लीनिंग टू मच, एंड देन कैरी ऑन, शाय नहीं होना, ये इंटरेक्शन है, हम एक दूसरे से लर्न कर रहे हैं। यू हैव टू पुट, और बताओ ऑल क्रीम ऑयल, कोकोनट ऑयल यू कैन पुट in your dress. First, Arjun, when first, you first, clean the vessel, detergents, you have to use a gloves when you wash the dishes. Varsha ji, mere ko to allergy hai gloves ke bhi, to main kya karu? Gloves aise wale hote hain, usme cotton ka pehne ka, fir upar dusra pehne ka. Acha, cotton wale एक्सरसाइज, सो मेक श्योर द पोर्स इज ओपन। हाउ यू कैन ओपन योर पोर्स? स्क्रब योर बॉडी, आई पुट सेमोलिना कोर्स वन इन माय क्रीम, and then just scrub it. Achha. Very good. Scrubbing. Achha. Yeah. Aur aage chaliye. Lack of oxygen. Kyun ho zyada itching ho rahi hai? Lack of oxygen. Aap put aloe vera gel. Haan ji? Lack of oxygen in blood. Nahi, nahi, wo gentleman kuch bol rahe hain, kya bolo? Lack of oxygen in blood. Oxygen. Lack of oxygen in the blood. So, wo to sab root cause of all the problems. चलो, और क्या कारण है आजकल विंटर मंथ में? सर्कुलेशन, ब्लड सर्कुलेशन, कोल्ड वेदर है, कोल्ड वेदर, और कोल्ड वेदर, वो जो हीटिंग होता है ना हमारे घर में, हीटिंग है ऑल द टाइम, हीटिंग ऑन होता है ना कोल्ड वेदर से,
हम हीटिंग और पूरा दिन घर पे रहते हैं हीटिंग में, तो वो अपना मॉइस्चराइज सब ले लेता है वो हीट. That is the reason in winter, because the heating is on, that is a dry heat. There is no humid air, you know. That's why we are getting. और दूसरी प्रॉब्लम जो सबसे बड़ी है, जब काफी ठंडे दिन आए थे, हीटिंग वॉज ऑन, इलेक्ट्रिक हीटर वॉज ऑन, एंड वी आर सिटिंग वेरी क्लोज टू देम, दैट ड्राई अप ऑल योर स्किन एंड दैट लीड्स टू इचिंग. ये सबसे बड़ा कारण है विंटर का. विंटर बाकी का. तो हम नहाते हैं, पर अगेन डोंट टेक टू लॉन्ग शावर्स. अदर थिंग इज अकॉर्डिंग टू पॉलिसी हेयर, नेवर स्क्रब टू मच, डू डैबिंग. क्योंकि जब खारिश शुरू होती है, जब टॉवल से आप अपने आप को ड्राई कर रहे हो, गो ऑन डूइंग दैट, दैट इंक्रीजेस. तो अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो ट्राई टू डू लाइक ए बेबी डैबिंग विद योर टॉवल. ये है. बाकी तो बाथ लो, बेस्ट तो ये शॉर्ट लेना चाहिए, शावर टू लॉन्ग नहीं लेना, ज्यादा हॉट नहीं लेना, वार्म अप लेना है, उसके बाद लगाना है कोई ना कोई क्रीम लगानी जो हम सब लगाते हैं रोज. पर सबसे बड़ा कारण मैंने यही देखा लास्ट वीक, व्हेन इट वाज टू कोल्ड, आई वाजंट वेरी वेल, आई वाज सिटिंग वेरी क्लोज टू द रेडिएटर, उसके जुड़ी रहती थी उसके साथ. तो उसके बाद मैंने देखा ये तो खारिश बढ़ रही है, मुझे को तो होती नहीं कभी. तो देन आई रेड अबाउट इट एंड आई गॉट द आंसर, द ड्राइनेस ऑफ द स्किन बिकॉज ऑफ द हीट, बिकॉज ऑफ ड्राई हीट. तो अपने कमरे में जाके ह्यूमिडिफाइड उसको करो किसी तरीके से, जो हम नहीं कर सकते इस समय. सो बेस्ट है वार्म अप एंड देन ट्राई टू ओपन सम विंडो इन बिटवीन इफ यू कैन. अगेन यू हैव टू वॉच आउट हाउ मच यू विल ओपन. सो दिस वाज जस्ट केम इन माय हेड, क्योंकि जब कहा ना कि अलोम योंग करने से ड्राइनेस ऑफ स्किन दूर हो जाती है, एक्जिमा दूर हो जाता है, सोराइसिस, वट एवर द स्किन प्रॉब्लम इज, तो मेरे दिमाग में आ गया क्योंकि मुझे हुई है वो प्रॉब्लम. और कई चीजें हम लोग बोलते हैं अपने अनुभव से, ठीक है, सिर हिलाओ, अपने अनुभव से बोलते हैं ना कई चीजें हम, जो हमने अनुभव किया उसके बारे में. यू ट्राई टू रीड इट, क्यों हुआ, आगे तो कभी नहीं हुआ, इस बार क्यों हुआ. तो दिस इज टाइम अनलोम विलोम गोइंग टू कवर एवरीथिंग, वट एवर प्रॉब्लम यू हैव गॉट. आपका स्वभाव कैसा है, आपका पहना कैसा है, आपका बोलना कैसा है, आपका खाना कैसा है, और आपको क्या बीमारी है, व्हाट लेवल यू आर फिजिकली, मेंटली, स्पिरिचुअली, सोशली, इमोशनली. सो दैट इज प्राणायाम. ऑन द नेक्स्ट सेशन ऑफ 1st of January, एज इट इज द फर्स्ट डे ऑफ द ईयर, आई विल कवर मोर ऑन दिस एंड द अदर प्राणायाम विच आई कुड नॉट कवर, क्योंकि इट टेक्स लॉट ऑफ टाइम. बीच में कोई और चीज आ जाती है दिमाग में, करना कुछ और होता है, कर कुछ हम देते हैं, जो उसका हुक्म, जो उसकी आज्ञा, उनके अनुसार ही हम बोलते हैं. हम कौन बोल रहे, बोलने वाला तो आप है, बोलने वाला तो आप है. इसलिए चलिए अब क्लोज कर देते हैं बाय डूइंग भामरी 3 times एंड देन उद्गीत एंड प्रणव. Of pranayam, be in a seat of silence. Go on chanting inside, fix your mind either on your breast or the third eye, Agya Chakra. Uh-huh.
we are in the state of gratitude also. Prabhu ka shukrana, jiski apar kripa hum sab par. Hamesha repeat kariye, I am never alone. Main akela nahi hu. Main akela nahi. Wo sarv shaktiman sade mere saath hai. Unhi ki apar kripa se ye sab kuch ho raha hai. He shows us the path how to serve the humanity. हे दीन बंधु कृपा सिंधु आपका कोटि कोटि बार धन्यवाद. हमने बड़े प्यार के साथ आज का योग अभ्यास किया. ये सब आपकी कृपा है. धन्यवाद धन्यवाद. रे यो आर्म्स अप, रब योर पाम्स, पुट द पाम ऑन योर आईज, slowly open your eyes and remove the hand. We had some laughter already. Chaliye singhasan do bar karenge. Very good. Open up everything. Good for stammering. Sound box is activated. Get rid of sinusitis, eye problem, ear problems. Sarve bhavantu sukhina. Sarve santu niramaya. सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भाग् भवेत्. ॐ पूर्णमिदं पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुच्यते पूर्णस्य पूर्णमाधाय पूर्णमेवावशिष्यते. हरि ओं तत्सत् हरि ओं तत्सत् हरि ओं तत्सत्. ॐ शांति शांति. थैंक यू वेरी मच माय फ्रेंड्स. थैंक यू प्यारी. थैंक यू डॉक्टर कपूर. इट वाज रियली नाइस. डॉक्टर नीड टू स्टॉप द रिकॉर्डिंग. डॉक्टर कपूर यू आर ग्लोइंग ऑल द टाइम. थैंक यू सो मच. इट वाज अ लवली सेशन डॉक्टर कपूर. थैंक यू रोमा बेबी. देख रहे हैं, देखो प्लेन में से देख रहे हैं हमें. ग्लोइंग बिकॉज ऑफ द प्लान.